الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتبع سبيل من أناب إلي صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سباك عند حلول الحادث الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم توحيد رسالت کا نعرہ دنیا میں لگانے نکلے ہیں فاران کی چوٹی کا نغمہ گر گر میں سنانے نکلے ہیں کانٹوں کا کاٹنے کا کہہ کر جو پھولوں پہ حملہ کرتا ہے ہم ایسے ظالم مالی کو گلشن سے بگانے نکلے ہیں یہ علم تو میرے آقا کی بارش کی برستے بوندے ہیں تسنیم نبوت کے کاسے بس پینے پلانے نکلے ہیں اپنا تو یہ جذبہ ہے آصف ہر سانس میں سائی پہم ہو نہ تکنے تکانے نکلے ہیں نہ سونے سلانے نکلے ہیں خدائے مگن بی شک چی بنددا نوری کل واڑ صفات دی پر اختیا او لکون مستقل پخپل مقام یم کا خزان را باندی تیر شک بہار اس کی سمجھ تمہیں نہیں آئی لیکن تمہارے جذبے کو سلام کرتا ہوں یہ پشتوں کے میں ایک مثال کے طور پہ پشتوں کے علامہ اقبال گزرے ہیں رحمان بابا اس کا نام ہے وہ فرما رہے ہیں لَكَوْنَ مُسْتَقِلْ پَخْپَلْ مَقَامْ شَا اے مومن اپنے عقیدے پہ ایک درخت کی طرح مضبوطی سے قائم ہو خزان کی سخت ہوائیں بھی آئے بہار کے خوشبودار فضا بھی آئے درخت اپنی جگہ سے ہلتا نہیں ہے اپنے مقام کو چھوڑتا نہیں ہے مومن بھی جتنی بھی آزمائش ہے اس کو آزما لے کتنے کٹن مراحل کیوں نہ آئے مومن اپنے عقیدے سے ادھر ادھر نہیں ہوتا یہ مومن کی شان ہے میں دو ہی باتیں عرض کروں گا حدیث کے حوالے سے اولیات سیدنا امیر المومنین خلیفہ بلا فصل سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی حوالے سے ایک حدیث عرض کروں گا اور پھر حاضرین ناظرین سامعین کے لیے ڈاکٹر صاحب کی اقتداء میں ہم نے کیا عقیدہ رکھنا ہے عقیدت نہیں کون سا عقیدہ رکھ کے ہم نے چلنا ہے اور پھر ہمیں سکون ضرور ملے گا صحیح ابن حبان میں یہ حدیث موجود ہے حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کو پانے والے صحابی اور قرآن کی علوم کو آپ کے سینے کے خاطر رب سے جن الفاظ سے سرکار نے دعا فرمائی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ وہ روایت کرتے ہیں کہ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک آدمی جنت میں داخل ہوگا جب وہ آدمی وہ رجل وہ انسان جنت میں داخل ہوگا فرمایا نہ کوئی جنتی گھر
बाकी बचेगा, न कोई कमरा बचेगा, मगर वहां से आवाजें आएंगी, मरहबा इलैना इलैना, ऐ बंदे खुदा हमारे पास आइए, हमारे पास आइए। हर तरफ से, जन्नत के हर घर से, हर महल से मरहबा की सदाएं इस्तिकबालिया की तौर पे लगाई जाएगी। सिद्दीक अकबर ने अर्ज किया, ऐ प्यारे आका, क्या इस बंदे की मुलाकात हमें भी नसीब होगी, हम भी ज्यारत कर लेंगे। सरकार ने फरमाया, ऐ मेरे सिद्दीक, वो तू ही होगा, वो तेरी ही जात होगी कि जन्नत के हर कोने से मरहबा की आवाजें जन्नती लगाएंगे और सिद्दीक अकबर को इस्तकबालिया देंगे। तो मोहतरम सामीन, क्या हमारे लिए यही मोहब्बत काफी नहीं है? हमें हाँ अकीदा नजरिया होना चाहिए। याद रखो, अगर नजरिया नहीं है तो इस रास्ते पे निकलना ही बेकार है, क्योंकि ये अकीदत नहीं, अकीदे का रास्ता है। ये नजरिया सरकार के इस फरमान के तहत रखो, अल मरओ मा मन अहब्बा, कि जिसने जिससे मोहब्बत की, कल क्यामत के दिन उसी के साथ उठेगा। तो हम सैयदना सिद्दीक अकबर के साथ मोहब्बत करने वाले हैं। मैं कंजुल उलमा का मुरीद भी हूं, मैं शागिर्द भी हूं, और जो सोज मुझे, मैंने बड़े मदारिस में पढ़ा है, मैंने अपने इलाके में एक इश्तिहार बनाया था, तो वहां पे मैंने सोज का लफ्ज जो इस्तेमाल किया था वो अपने मुर्शिद गरामी के लिए इस्तेमाल किया था। तो एजेंसी वालों ने कहा कि इसका क्या मतलब होता है, मैंने कहा ये लफ्जों में बयान नहीं हो सकता, जो सीनों से मुंतकिल होता है उसके लिए अल्फाज नहीं होते। मेरा अपना एक अंदाज है, मैं कभी भी डॉक्टर साहब को, अपने उस्ताद मोहतरम को, अपने मुर्शिद को काल नहीं करता कभी भी। अगरचे मुझे हुक्म हुआ है कि आपका नंबर मेरे पास सेव है, आप डायरेक्टली कॉल किया करें, लेकिन मैं कभी नहीं करता, क्योंकि मुझे एहसास है कि आप कितने मसरूफ होते हैं। मेरे काल की वजह से वो किताब बंद करेंगे, मेरी काल की वजह से वो कोई जरूरी मामला छोड़ेंगे। जाहिद भाई मौजूद है, जुल्फकार भाई है, आज मैंने हन्नाद भाई से कहा कि आप अपना नंबर दे, क्योंकि मैं डॉक्टर साहब को कभी कॉल नहीं करता कभी भी, क्योंकि मुझे अपना भी पता है कि मैं जो कुछ पा चुका हूं इसी दर से पा चुका हूं, कहीं ऐसा ना हो कि बेवक्त कॉल कर लूं और कुछ सलब हो जाए। अब कॉल भी नहीं होती, मैं कॉल नहीं करता, मेरे मसाइल कैसे हल होते। तहदीस नियामत के तौर पे मैंने शाह साहब से, सैयद हजरत अल्लामा मौलाना सैयद जफर शाह साहब से उस वक्त कहा कि मैं अभी, मेरा तरीके कार है, कोई मसला दरपेश हो तो मैं इधर से इस्तेआनत लेता हूं। और अभी भी ये 3 महीने पहले तकरीबन एक फिकी मसला दरपेश था। मेरे भाई है, वो भी डॉक्टर साहब की मुरीद है, मौलाना मुफ्ती रोजी खान जलाली साहब, उसको कोई मसला पेश होता है तो मुझसे हल करा लेता है। वो मेरे पास किताब उठा के ले आया, फतावा शामी की, उस्ताद जी इसका हल क्या निकलेगा? मैंने कहा अभी मुझे समझ नहीं आ रही। जब सवेरे मैं गया तो मैंने फिर बुलाया, मैंने कहा ले आओ, मैं तुम्हें अब समझा देता हूं। तो कहा तूने कल कहा कि मुझे समझ नहीं आ रही और अभी तुमने समझा दिया? मैंने कहा रात मुझे किसी और ने समझा दिया है। तो ऐसे बहुत से वाकयात मेरे साथ बजाते खुद हुए हैं। तो ये हमारा तजुर्बा भी है, हमारा मुशाहदा भी है, अकीदत नहीं है, तजुर्बा है, मुशाहदा है, कि अब भी हमें कोई मसला दरपेश होता है तो इधर ही निगाह कर लेते हैं। और चलो अभी का वाकया मैं अर्ज कर देता हूं, वैसे उस्तादों की शफकत, मुर्शिद गिरामी की शफकत के तौर पे उस्ताद मोहतरम बकर तशरीफ लाए थे, तो मैं पहाड़पुर से मोटरसाइकिल पे गया था, तकरीबन 2 घंटे का सफर है, और रात के वक्त
सर्दी का मौसम था तो वहां भी मुझे कुछ पैसे इनायत किए कि ये तबर्रुक के लिए रख देना। तो वो पैसे मैंने रख लिए, लेकिन मैंने रख के नहीं, क्योंकि मेरा हर किसी की अपनी सोच होती है। उस्ताद साहब जब हमारे पास तशरीफ लाए थे पहाड़पुर, तो लोग जोर कर रहे थे, मिल रहे थे, तो मुझे किसी ने कहा कि इसको रोक। मैंने कहा फैज उठाने दो, रोज डॉक्टर साहब इधर नहीं आते, आज आए हैं, इनको झोलियां भरने दो, मैं नहीं रोकूंगा किसी को। तो मुझे कुछ पैसे दिए तो मैंने वो साथियों में कुछ तकसीम कर दिए, दो नोट मैंने अपने लिए रखे। मैंने कहा ये मेरे जेब में हो। आज जब मैं असर को इजाजत लेने लगा तो हन्नाद भाई से कहा कि मेरा अर्ज कर देना कि वो 20 रुपए मांग रहा है, क्योंकि मेरे जेब में जो दो नोट बचे थे वो बच्चों ने टुकड़े कर दिए, और मुझे पता है कि इनकी बरकतें क्या है, मुझे मालूम है कि इनकी बरकत क्या है। तो उस्तादों ने शफकत फरमाई कि उस वक्त महंगाई नहीं थी, अभी महंगाई है, ले लो। तो शफकत फरमाई, लेकिन इसके लिए अकीदा लाजमी है, नजरिया लाजमी है। अल्लाह तबारक व तआला ये साया ये फैजान अहले सुन्नत पर तादेर कायम उदायम रखे। कुछ लोगों ने बड़ा शोर, बड़ा वावेला और अपने बोगस, अपने हसद का इजहार किस अंदाज में किया वो तुम सब जानते हो, लेकिन ये बदनसीबी होती है और उनके लिए कुरान का ये फरमान काफी है। ऐ मेरे हबीब के सहाबा, जब तुम हुजूर की बारगाह से फैज उठाते हो तो ये मुनाफिक ये क्या करते हैं, अद्दू अलैकुमुल अनामिल मिनल गैज कुल मौतु बिगैज़िकुम, ये अपने हसद अपने गुस्से से अपनी उंगलियों पे छक मारते हैं कि यार ये तो कल का निकलो और इतना आगे निकल गया। तो ऐ मेरे हबीब इनसे फरमाइए, तुम भी कहो कि अपने गुस्से में अपने हसद में मर जाओ। और दूसरा, अब उनको जब एक फतवा चला था और कुछ लोग मिले थे वहां पे, मैं आया था यहां पे, डॉक्टर साहब ने मेरा हवाला दिया था कि इस तरह बयान दे, और मुझे फरमान भाई ने कहा कि हमने वो बयान इधर ही सुना इसी LCD पे आपका। तो मैंने वहां पे भी अर्ज किया था ये जो दूसरा टोला है कि KPK के एतबार से, इल्मी एतबार से कोई बात हो, इधर हो या हमें पंजाब आना पड़े, तो इंशाल्लाह इल्मी मैदान में डॉक्टर साहब के फैजान की बरकत से पीछे नहीं हटेंगे, पीछे नहीं हटेंगे। और अब भी यही कह रहे हैं कि जब इन्होंने वही कुफारे मक्का का अंदाज अपनाया और क्या कहा कि हम बड़े, ये बड़े मेरे साथी तो वहां पे बहुत कुछ बोल लेते हैं ये बड़े टोपी वालों को, तो ये जमा कर लेंगे और फिर क्या हो जाएगा, डॉक्टर साहब अकेले रह जाएंगे, काम रुक जाएगा। लेकिन यहां पे डॉक्टर साहब ने जो हमें दर्स दिया है कि तुमने हक को देखना है, शख्सियत को नजर में नहीं रखना कभी भी, और जब हक का दामन थामोगे तो आगे से फिरौन भी आए तुम्हारा दिल मरऊब नहीं होगा, और यही अंदाज है। तो इन्होंने जमा किए कि ये बड़े बड़े नाम हैं और बड़े बड़े वो हैं, तो ये डर जाएंगे। जैसे कुफारे मक्का ने एक कासिद को भेजा, जाओ मदीने में हुजूर के गुलामों को डराओ, इतने इतने ऊंट देंगे, इनको कहो कि कद जमाऊ लकुम फख्शौहुम, जाओ और इनसे कहो कि यो वो तो बड़े बड़े लश्कर जमा कर रहे हैं, तुम्हें तबाह करने आ रहे हैं, तुम्हें नेस्तो नाबूद करने आ रहे हैं, डर जाओ पीछे हट जाओ। लेकिन सहाबा ने क्या अंदाज अपनाया और उस अंदाज की तस्दीक खालिक कायनात ने फरमाई, क्या अंदाज अपनाया कि जब उनको कहा गया कि यार कुरैश मक्का तो फलां कबीले को मिला बैठे हैं, फलां को भी मिलाए बैठे हैं, इतनी तलवारें इतना लश्कर ये सब कुछ ला रहे हैं तुम्हें जमीन से मिटाने के लिए,
तो रब्बे कायनात ने फरमाया फजादहुम ईमाना, सहाबा डरे नहीं बल्कि मजीद इस्लाम के खातिर सरकार की गुलामी में उबर के आए। और यही ऐलान मेरे मुर्शिदे गरामी ने असर के वक्त भी किया और पहले भी करते रहे हैं कि कितने जलालियों को पकड़ोगे, कितने जलालियों को जकड़ोगे, एक को जकड़ोगे सौ आगे निकल उबर आएंगे। तो मोहतरम सामीन, आज भी मैं इस स्टेज पे ये ऐलान कर रहा हूं, मेरी जबान पश्तो है, उस वक्त भी मैंने यही कहा था के पी खे में अगर कोई सामने आता है तो वहां से संभालना मेरा काम है। और अगरचे उर्दू जबान हमारी कौमी तो है, मादरी नहीं है, लेकिन फिर भी समझाने के लिए इतनी बोल सकते हैं, उधर भी बोलेंगे। और सिंध से भी हमारे साथी बलोचिस्तान में बलोची, वो सारे कंसुल उलमा के इस मिशन को हर मैदान में इंशाल्लाह तुम्हारे सामने इस अंदाज में लाएंगे जिस तरह की तुमने अभी लोधरा में देख लिया कि क्या है, किधर छुप रहे थे, कोई कह रहा है ढूंढ के निकाल के तो देखो फिर बात करेंगे। तो कंसुल उलमा का फैजान मोहतरम सामीन वो है कि वो दबने वाला नहीं है, लेकिन इनके लिए यही है मोतू बेगैसे कुम, अपने हसद में मरो, अपने हसद में मर जाओ। उस फतवे पे ड्राइवरों की भी दस्तखत थे, एक मुफ्ती अगर एक अनपढ़ को वो लफ्ज बोल दे जिसका वो मुस्तहिक नहीं है तो ये मुफ्ती मुफ्ती कहलवाने का मुस्तहिक नहीं है। लेकिन उस फतवे पे क्या है, चौकीदारों की भी दस्तखत थे और वो भी कंसुल उलमा के खिलाफ। तो मोहतरम सामीन इंशाल्लाह ना दबने वाले हैं ना पीछे हटने वाले हैं। सिद्दीक अकबर के इस जुमले पे आखिरी हदीस अर्ज करके अपनी बात खत्म कर रहा हूं। सरकार सलाम ने इरशाद फरमाया कि ए मेरे सहाबा, जब भी मैंने तुमसे कोई बात की और फारान की चोटी से निकलने वाला ये नूरानी खलमा मैंने जाहिर किया, सब ने मुझे तकलीफ पहुंचाने का सोचा, लेकिन एक हस्ती थी कि जिसके सामने कोई भी बात मैंने की इल्ला कबीलहू, मगर उसने कबूल की और कबूलियत के बाद क्या कहा, सुम मस्तकाम अलैहे, कबूल करने के बाद हमेशा उसी पे मुस्तकीम भी रहे। वो सैयदना सिद्दीक अकबर की जान। तो मुझे आज ये साथी है लकी मरवत के हैं, इधर से पड़े हुए हैं, मौलाना मोहम्मद इब्राहिम जलाली साहब, ये कह रहे थे हमारे इलाके के एक मौली साहब है कि वो कह रहे थे कि यार जलाली साहब की क्या बात है, ऐसे खतीबों को जिसको बोलना नहीं आता उनको मिंबरों का खतीब बना दिया है, क्यों कि वो आंखें बंद करके डॉक्टर साहब की हदीस बयान करते हैं क्योंकि उनको यकीन होता है कि डॉक्टर की साहब की तहकीक कभी भी गलत नहीं होती। और है भी इसी तरह, है भी इसी तरह, खतीब बने हैं और ऐसे बने हैं कि उनको नूरुलिज़ाह तो बड़ी किताब है फिका की, ठीक है मुदरिसीन के सामने तो क्या पढ़ने पढ़ाने में चोटी लगती है, लेकिन इन खतीबों के सामने बड़ी किताब है नूरुलिज़ाह को पढ़ना और पढ़ाना, वो भी क्या हो गए, वो मुफ्ती बन बैठे हैं, क्यों, क्योंकि उन्होंने हदीस या तो फहमे दीन से ली है या खुद बात जलालिया से ली है, तैयार तकरीर में लिया या फिक्र मुस्तकीम से आज कर लेते हैं। तो मोहतरम सामीन, डॉक्टर साहब कभी पीछे नहीं हटे, हक की बात से ना रिश्तेदारी को देखा, ना निस्बत को देखा, ना शख्सियत परस्ती के जाल में पनसे, बल्कि हमेशा अल्लाह जल्ला जलालुहू और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को सामने रखा और कदम भी उठाया जबान भी चलाई। और ये जो तौहीदुर रिसालत का जो तराना जलालिया है, जब मैं पढ़ता था तो उस वक्त हमारे साथ कश्मीर के एक भाई थे, अभी भी आते हैं, इमरान रजा भाई,
वो बड़े प्यारे अंदाज में पढ़ता था। अगर से अब और भी तरन्नुम वाले आ गए हैं, लेकिन डॉक्टर साहब ने जब हमें उस वक्त सुनाया तो उस वक्त एक अहद लिया था कि जब ये पढ़ो तो तुमने अहद करना है, क्योंकि ये अहद है कि ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे। अगर हम इसको पढ़े तो तुम्हें वो सोज नसीब होगा जो मैंने कहा कि वो लफ्जों में बयान नहीं हो सकता। आखिरी बात, मैं इस साल भी मुस्लिम शरीफ पढ़ा रहा हूं रब के फजल और तौफीक से। तो मुस्लिम शरीफ की जिल्द अव्वल में किताबुल हज, उसमें परसों एक हदीस पढ़ाई। ये वो नजरिया बता रहा हूं जो सामईन है, नाजरीन है और हाजिरीन है कि हमने डॉक्टर साहब का दामन तामा है तो उसके लिए अकीदा क्या रखना है और कैसे रखना है। मैं उस्ताद मोहतरम के बिरादर असगर, मेरे पीर भाई भी, मेरे क्लास फेलो भी, और मेरी मुराद मरहूम हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती आबिद जलाली साहब, उसके जनाजे पे मैं आया था। तकलीफ भी थी, बीमार भी था, लेकिन आया था और एक नजरिया लेके आया था। और उस वक्त जब यहां पे आने वालों को ये कहा गया था कि डॉक्टर साहब सिर्फ आएंगे और फिर वापस जाएंगे, उधर से गाड़ी की आवाज आती थी तो लोगों की निगाहें उधर फिर जाती थी, क्योंकि सबका ये अकीदा और ये नजरिया कि जो फैज यहां मिलता है तो वो न खत्म होने वाला है। तो हमने अकीदा क्या रखना है। मुस्लिम शरीफ की हदीस, हजरत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हु वो रावी है, और आपके पास एक पूछने वाला अपनी शिकायत लेके आता है अपने लोंडियों में या अपने गुलाम, वो अर्ज करते हैं कि आपको पता है बच्चे ज्यादा हैं, गुजारा नहीं चलता, और हमने इरादा किया है कि हम किसी आबाद इलाके में जाएं, वहां पे गुजारा अच्छा चलेगा। तो आपने बड़ा प्यारा जवाब दिया, फरमाया ए बंदे खुदा, तू मुझसे पूछ रहे, मैं तुम्हें ये कहूं कि तुम मदीने को छोड़कर चले जाओ, मैं हरगिज ये मशवरा नहीं दूंगा, लेकिन मैं तुम्हें एक हदीस सुनाता हूं। क्या फरमाने लगे, ऐ कहने वाले सुन, मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिसने मदीना तैयबा की मुश्किलात पे सबर किया, मदीना तैयबा की मुशक्कतों को बर्दाश्त किया, यहां तक कि वो इन्हीं मुशक्कतों में वफात पा गया, छोड़ा नहीं इन मुशक्कतों को, इन मुशक्कतों की वजह से वो पीछे नहीं हटा, मौत आ गई वो मर गया। सरकार ने फरमाया कल क्यामत के दिन मैं इसके लिए शफात करने वाला हूंगा, मैं शफी हूंगा, मैं शहीद हूंगा। मोहतशम सामीन, मैंने उस वक्त भी क्लास में ये बात समझाई शागिर्दों को, मैंने कहा हमने डॉक्टर साहब का दामन थामा है और ये अकीदा है कि हक पे है और हक वालों को हक ही मिलता है, हक ही मिलता है। अगर मौत भी आ गई इस रास्ते में, फिर भी शफाअत रसूल जरूर मिलेगी। लिहाजा अपनी इस निस्बत पे खुश रहिए। रब्बी जुलजलाल हम सबको हुजूर कंजुल उलमा की इस फैजान से मजीद तादेर फायदा उठाने की सआदत नसीब फरमाए। व आखिर दावाया अनिल हम्दुलिल्लाह।